सेंचुरी एंड कंपनीनું પર્યાવરણ બચાવવા માટેનું ઐતિહાસિક પગલું ભર્યું છે। સેન્ચ્યુરી એન્ડ કંપની પોતાના નાયલોન વેસ્ટને રિસાયકલ કરી તેમાંથી ફેબ્રિક્સ બનાવ્યું છે। આજે રાજેશ્રી પેલીફિલ ઉમપલાલ કંપની દ્વારા આજે કંપનીઓમાં એમડી દ્વારા પહેલો જથ્થો એપોલો કંપનીમાં ટાયર બનાવવા માટે મોકલવામાં આવ્યો હતો। પર્યાવરણને બચાવવા માટે હાલમાં આખું વિશ્વ ચિંતા કરે છે અને આપના વડાપ્રધાન નરેન્દ્ર મોદીએ પણ ભારતને કાર્બન મુક્ત બનાવવાનું બીડું ઝડપેલ છે, જેમાં અલગ અલગ સ્તરે વિવિધ પગલાઓ લેવાઈ રહ્યા છે। જે અંતર્ગત સેન્ચ્યુરી એન્ડ કંપનીએ પોતાના નાયલોન વેસ્ટને રિસાયકલ કરી તેમાંથી ફેબ્રિક બનાવેલ છે, જેનો ઉપયોગ ટાયર કંપનીમાં કરવામાં આવશે। આજરોજ સેન્ચ્યુરી એન્ડ લિમિટેડના યુનિટ રાજશ્રી પેલીફિલ ઉમલા ખાતે આ પ્રોડક્ટનું અનાવરણ કરી સેન્ચ્યુરી એન્ડ લિમિટેડ કંપનીના મેનેજિંગ ડિરેક્ટર સુરેશ સોદાણી દ્વારા કરવામાં આવેલ અને તેનો પહેલો જથ્થો એપોલો કંપનીમાં ટાયર બનાવવા માટે મોકલેલ હતો। સેન્ચ્યુરી એન્ડ લિમિટેડ આદિત્ય બિરલા ગ્રુપમાં સમાવેશ થયું છે અને આદિત્ય બિરલા ગ્રુપની સસ્ટેનેબિલિટી પોલિસી અંતર્ગત પણ પર્યાવરણના બચાવવા માટે વિવિધ પગલાઓ લેવાઈ રહ્યા છે, જેના ભાગરૂપે સેન્ચ્યુરી એન્ડ લિમિટેડ પર્યાવરણ બચાવ અને સંવર્ધનના કાર્યમાં સતત કાર્યશીલ છે, જેમાં પોતાના વેસ્ટને કચરામાં ન નાખતા તેને રિસાયકલ કરી તેમાંથી ફિનિશ પ્રોડક્ટ બનાવી એક ઐતિહાસિક કાર્ય આજરોજ કરેલ છે અને ભવિષ્યમાં પણ આ દિશામાં ઉત્તરોત્તર પ્રયત્નશીલ રહેશે, એવું કંપનીના મેનેજિંગ ડિરેક્ટર દ્વારા જણાવવામાં આવ્યું। આજે તેમણે બટન દબાવી પ્રથમ બનાવેલ પ્રિન્ટ કોપી મેળવી હતી અને કંપની દ્વારા તેમના હસ્તે રવાના કરવામાં આવી હતી। જ્યારે કંપનીના અસિસ્ટન્ટ વાઇસ પ્રેસિડેન્ટના સંજય અગ્રવાલે જણાવ્યું કે અમારી કંપનીએ કંપનીના યાર્ડનો જે વેસ્ટ નીકળે છે તે ફરીથી ઉપયોગમાં લઈને પ્રોસેસ કરીને એમ્બે ફેબ્રિક્સ બનાવ્યું છે। અત્યાર સુધીમાં અમે રો મટીરિયલમાં કેપ્રોબ્લેક્ટ વાપરતા હતા, હવે અમે આ જ વસ્તુ વેસ્ટમાંથી બનાવીને ફરીથી એનો ઉપયોગ ફરીથી યાર્ન બનાવવામાં ઉપયોગ કરીશું। આમ અમે વેસ્ટમાંથી બેસ્ટ બનાવીને પ્રોજેક્ટને સફળ બનાવ્યો છે। અમારી પ્રોડક્ટનો પહેલો જથ્થો રવાના કર્યો છે, ભવિષ્યમાં પણ અમે વેસ્ટમાંથી બેસ્ટ પ્રોડક્ટ બનાવીશું એમ જણાવ્યું હતું। રિપોર્ટિંગ બાય દીપક જગતાપ, રાજપીપળા। સસ્ટેનેબલ ફેબ્રિક શું છે? દેખીએ, અમારા જો નોર્મલ ફેબ્રિક બનતા હૈ वो ऑयल के वैल्यू चेन से, मतलब वर्जिन मटेरियल से बनता है। मतलब जो हमारा पहले ऑयल बनेगा, उसके बाद कैप्रोलेक्टम है, उसके बाद चिप्स, उसके बाद फाइबर और उसके बाद जो फैब्रिक बनता है, जो ग्रीन फैब्रिक है, जो सस्टेनेबल फैब्रिक है, जो हमारा वेस्ट जनरेट होता है स्पिनिंग में, जो प्रोसेस हमको मिलता है, जो कि यूजेबल का कोई वैल्यू ज़्यादा नहीं होती है, उसको हम रीप्रोसेस करके एक प्रीवियस प्रोसेस पर ला के और उससे वापस फैब्रिक बनाते हैं। और खास बात यह है कि जो फैब्रिक की जो क्वालिटी है वो ओरिजिनल फैब्रिक के सारे पैरामीटर्स को मीट करती है। तो एक प्रकार से जो नॉर्मल बोलते हैं सर्कुलर इकोनॉमी है, वो हम लोगों ने इसमें शुरुआत करी है कि हमारा जो वेस्ट से हम इसको वापस ऐसा प्रोडक्ट बनाएंगे जिससे जो फाइनली टायर में यूज होगा और टायर की क्वालिटी जो वर्जिन मटेरियल से बनती है वैसी ही इस प्रोडक्ट से भी बनेगी। अच्छा सर, आप प्रोडक्ट ने डेवलप करा में आपने कोई सहयोग लीधो छे? देखिए, हमारा इसमें बहुत सहयोग रहा है, खासकर हमारे जो मेन कस्टमर्स हैं अपोलो टायर्स, उनके साथ हमारी टीम काफ़ी अरसे के साथ काम कर रही थी इस प्रोसेस को, क्योंकि ये प्रोडक्ट ऐसा है कि टायर इंडस्ट्री में जाता है तो उसकी मल्टीपल टेस्टिंग होती है। पहले उनको हमने सैंपल्स दिए, उसके फिर फैब्रिक बनाया, फैब्रिक बना के बाद उन्होंने टायर्स उससे बनाए, उन टायर्स की टेस्टिंग हुई है और टायर्स टेस्टिंग होने के बाद जब उन्होंने पाया कि ये टायर्स और ओरिजिनल टायर्स में कोई फ़र्क नहीं है तो उन्होंने हमें अप्रूवल दिया है और अब हम उनको कमर्शियल स्केल पे आज से सप्लाई चालू कर रहे हैं। सेंचुरी एंड का हमें आदित्य बिरला ग्रुप में मर्ज हो गई है, तो शो आदित्य बिरला ग्रुप की फिलोसॉफी से कैसे आधारित है? हमारे चेयरमैन का विजन है कि आदित्य बिरला ग्रुप आज भारत में एक मोस्ट सस्टेनेबल ग्रुप होना चाहिए। सस्टेनेबल का पर्पज यह है कि हम जो प्रकृति के रिसोर्सेज को यूज करते हैं उसका इम्पैक्ट मिनिमम होना चाहिए। जितना हम रिसोर्सेज को रीयूज कर सकते हैं, चाहे वो पानी हो, चाहे इस प्रकार का मटेरियल हो, तो उससे हमारा जो प्रकृति पे जो भार आता है उद्योग का, उस भार को कम करते हैं। इस प्रकार से सिमिलरली जो जीएचजी गैसेज हैं, वाटर का रीयूज है, बहुत सारे प्रोसेसेस हैं जो आदित्य बिरला ग्रुप में स्टेबलाइज हो चुके हैं और सेंचुरी उनका उस और अग्रसर है और नए नए कदम उसमें उठा रही है, ये कदम उसी लाइन में है। तो आ तो साहब आपकी शुरुआत है, तो हवे आगळनो आपनो શું પ્લાન છે? देखिए, आगे हम सबसे पहले तो इस प्रोडक्ट को और बढ़ाएंगे ताकि जो हमारे दूसरे कस्टमर्स हैं उनके साथ भी ऐसा ही सहयोग करके हम
उनको ग्रीन प्रोडक्ट्स दें और ये अपॉर्चुनिटीज को और एक्सपेंड करना की कोशिश करेंगे। हमारा एक सस्टेनेबल में गोल यह रहता है कि हर साल कुछ ना कुछ उस पिछले साल से इम्प्रूवमेंट करें, तो ये गोल हमारा सस्टेनेबल में हमेशा ही रहेगा। और नए नए पूरी टीम को मोटिवेट करेंगे कि ऐसे प्रोडक्ट्स बनाएं जिससे जो सस्टेनेबिलिटी का जो मेन सिद्धांत है कि हमारे रिसोर्सेज जो प्रकृति का जो भार आता है उस भार को कम किया। डायरेक्टर सेंचुरियन का लिमिटेड, आज हम ग्रीन टायर कॉर्ड नायलॉन टायर कॉर्ड का कमर्शियल प्रोडक्शन बना के आज पहली डिस्पैच कर रहे हैं हमारे कस्टमर अपोलो टायर्स को। और ये ग्रीन टायर कॉर्ड हमारे वेस्ट से बनता है ताकि जो हमें फ्रेश मटेरियल लेना पड़ता है उतना क्वांटिटी हमारी कम हो जाती है। इसकी क्वालिटी जो हमारे फ्रेश प्रोडक्ट जैसी ही है और इसकी टेस्टिंग अपोलो टायर्स में टायर बना के की गई है और हमारा आगे इसी प्रयास रहेगा कि इस क्वांटिटी इसको और बढ़ाया जाए और दूसरी टायर कंपनीज को भी ग्रीन नायलॉन टायर कॉर्ड फैब्रिक दिया जाए।